एक ऐसा स्पेसक्राफ्ट जो सूरज तक पहुंच चुका है फिर भी नहीं पिघला। यही है पार्कर सोलर प्रोब। 2018 में लॉन्च हुआ ये नासा का मिशन हर ऑर्बिट में सूरज के और करीब जाता गया और आज ये लिटरली सूरज के एटमॉस्फेयर के अंदर घुस चुका है। यहाँ तापमान हजारों डिग्री तक पहुंचता है, फिर भी ये मशीन सरवाइव कर रही है और सूरज के दिल से डेटा भेज रही है। साइंटिस्ट कहते हैं ये इंसान के बनाए हुए सबसे फास्ट मूविंग ऑब्जेक्ट में से एक है और इसका मेन मिशन है समझना सूरज का कोरोना इतना हॉट क्यों है और वो सोलर विंड्स हमारी अर्थ तक कैसे पहुंचती हैं। सो नेक्स्ट टाइम जब तुम सूरज की रोशनी में आंखें छोटी करके देखो, याद रखना कहीं वहां ऊपर एक छोटी सी मशीन सूरज के दिल के अंदर जाकर उसके सीक्रेट्स लिख रही है। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो लाइक, शेयर और